अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर आपने कैनाल पटवारी का टाइपिंग टेस्ट देना है लेकिन आपको टाइपिंग के बारे में कुछ भी नहीं पता, तो मैं आपको आज 3 ऐसे तरीके बताऊँगा जिन पर प्रैक्टिस करके आप अपनी टाइपिंग स्पीड को इम्प्रूव कर सकते हैं। और अगर आपको टाइपिंग बिल्कुल भी नहीं आती तो भी आप प्रैक्टिस करके आप टाइपिंग सीख कर अपनी स्पीड को इम्प्रूव कर सकते हैं और इतनी इम्प्रूव कर सकते हैं कि आप अपना टाइपिंग टेस्ट जो है कैनाल पटवारी का वो ईज़िली पास कर सकें। तो वेरी फर्स्ट मेथड जो है वो एक वेबसाइट है, गूगल पर आप लिखेंगे फास्ट फिंगर्स। जैसे ही आप इंटर प्रेस करेंगे तो वेरी फर्स्ट वेबसाइट जो है 10fastfingers.com, इस पर आप क्लिक करेंगे। स्टार्ट टाइपिंग टेस्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक मिनट का टाइपिंग टेस्ट जो है वो शुरू हो जाएगा। मैं डेमो के लिए आपको टाइपिंग करके दिखा देता हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि ये किस तरह से वर्क करता है। 56 वर्ड पर मिनट स्पीड दोस्तों आई है। इसके बाद मैं आपको दूसरी वेबसाइट बताता हूँ, इंग्लिश टाइपिंग। गूगल पर आप इंग्लिश टाइपिंग लिखेंगे और ये वेबसाइट जो typing.com है इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप 5 मिनट का टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं। इस वेबसाइट की खास बात ये है कि यहाँ पर आप 5 मिनट का भी टाइपिंग टेस्ट जो है वो दे सकते हैं। मैं आपको टाइपिंग थोड़ी सी करके दिखा देता हूँ। और जो थर्ड मेथड है वो है टाइपिंग मास्टर प्रो। इस सॉफ्टवेयर पर आपने इंस्टॉल कर लेना है और आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको कोर्स सबसे पहले वाली हेडिंग दिखेगी और यहाँ पर जो 12 लेसन है ये आप देख लें। इसका फ़ायदा ये है कि अगर यहाँ पर आपको गाइड किया जाएगा कि आपने कौन सी उंगली से कौन सा वर्ड प्रेस करना है, मुकम्मल तौर पर आप ये देख सकते हैं कि एल है, आगे सेमी कॉलन है और साथ में वो उंगलियों को हाईलाइट भी कर लिया। ये 12 कोर्स है, ये 12 लेसन है। इन 12 को करने के बाद आप बगैर कीबोर्ड को देखे सिर्फ स्क्रीन पे देख के आप जो है टाइपिंग करने लग जाएंगे। इन 12 को करने के बाद आपने आ जाना है नीचे टाइपिंग टेस्ट पे, थर्ड नंबर पे जो हेडिंग है, और यहाँ पर आपने कोई भी पैराग्राफ उठा लेना है और जिससे आप और अपनी स्पीड को जज कर लेना है। दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा और किसी किस्म की अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। शुक्रिया।